इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको एंड्रॉयड फ़ोन में कीबोर्ड में टाइपिंग में प्रॉब्लम आती है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या पड़ेगा कि आपको प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना पड़ेगा जीबोर्ड को, और इसे जो है यहाँ से आपको अगर ये अपडेट आ रहा हो तो अपडेट कर लेना है इसके अंदर, अगर आप रन कर रहे हो। लेकिन अगर आपके पास इंस्टॉल ही नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिए। एंड फिर जो है आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइए और यहाँ से जो है आप फिर एडिशनल सेटिंग्स में जाइए और लैंग्वेज एंड इनपुट पर जाइए और मैनेज कीबोर्ड पर जाइए और यहाँ पर जो है आप अपने जीबोर्ड को सेट कर लीजिए, बाकी को बंद कर लीजिए। अब ऐसे क्यों? देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा फास्ट एंड अच्छा चलता है टाइपिंग वगैरह में। बाकी अगर यहाँ पर टाइपिंग वगैरह का कोई इशू होगा तो यहाँ पर एडवांस्ड सेटिंग्स में आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं डेटा को, जिससे कि आपका सब कुछ आपको न्यूली हो जाए। प्रेफरेंसेस पर आपको इसकी सेटिंग्स कर लेनी होगी, जो भी इसकी सेटिंग्स हो। टेक्स्ट करेक्शन की भी सेटिंग्स कर लेनी है, तो इससे जो है आपकी सेटिंग्स वही हो जाएंगी जो थी और आपका यहाँ पर टाइपिंग में कोई दिक्कत देखने के लिए आपको नहीं मिलेगी। तो ये प्रोसेस रहता है इसका। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।